हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नाज एंड वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो चुका है और सर्दियों के आते ही खांसी और ज़ुकाम का होना एक बहुत ही नॉर्मल सी प्रॉब्लम है। और फ्रेंड्स, मेरे साथ तो अक्सर ऐसा होता है कि जैसे ही सर्दी आई मुझे खांसी होने लग जाती है और ऐसे में मैं बार बार मेडिसिन और कफ सिरप लेना बिल्कुल भी प्रीफर नहीं करती। तो इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक घरेलू नुस्खा, जिससे कि आप अपनी खांसी से चुटकियों में छुटकारा पा सकते हैं। और इस नुस्खे को बनाना जो है बहुत आसान है, ये आपके घर में मौजूद चीज़ों से बनने वाली है। तो इससे पहले कि मैं इस नुस्खे के बारे में बताऊं कैसे बनाना है, कैसे इसको यूज़ करना है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मेरे वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। तो चलिए बताते हैं इस नुस्खे को बनाना कैसे है। फ्रेंड्स, इस नुस्खे को तैयार करने के लिए सबसे पहले आपको 2 या 3 टुकड़े अदरक के चाहिए। फिर इसे छीलकर अच्छे से धो लें और इसके बाद इसे ग्राइंडर में डालकर इसका पेस्ट बना लें। इसके बाद आपको स्वाद अनुसार गुड़ चाहिए। अब फ्राई पैन में थोड़ा सा शुद्ध घी डालकर गरम कर लें। जब घी गरम होकर अच्छे से पिघल जाए तो इसमें अदरक का पेस्ट मिला दें। अब धीमी आंच पर कुछ मिनट के लिए अदरक के पेस्ट को घी में पकने के लिए छोड़ दें। फिर अदरक और घी के पके हुए इस पेस्ट में गुड़ मिला दें। थोड़ी देर गुड़ के पेस्ट को पकने देते हैं। 2 या 3 मिनट बाद जब अदरक, घी और गुड़ का पेस्ट पककर गहरे भूरे रंग का हो जाए तो गैस को बंद कर पेस्ट को ठंडा होने के लिए छोड़ दें। आप देखेंगे कि पका हुआ पेस्ट हलवे की तरह हो गया है। अब सुबह, शाम और रात दिन में 3 टाइम 1 चम्मच इस पेस्ट को रोज खाएं। गारंटी है कि महज 2 से 3 दिन में आपकी जकड़ी हुई खांसी और जुकाम भी ठीक हो जाएगी। फ्रेंड्स, शुरू में मुझे लगा कि ये नुस्खा भी बाकी नुस्खों की तरह है, जितना फ़ायदा होना चाहिए घरेलू नुस्खों से उतना नहीं होता। लेकिन जब मैंने इसको यूज़ किया मुझे इतना फ़ायदा हुआ कि मैं मजबूर हो गई कि इस नुस्खे को आपके साथ भी शेयर करूं ताकि आप भी इसका फ़ायदा उठा सकें। तो आई होप कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए ताकि वो भी इस नुस्खे का फ़ायदा उठा सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन, बाय बाय।